صلاتي ونسكي مما خيرت وماضي لله رب العالمين لا شريك له مثلك عبدت انا اول المسلمين ربنا عليك توكلنا وعليك حمدنا وعليك المصير قال رب اشرح صدري وسلي امري ولم يكن اسمي وهو قولي السلام عليكم ايها الاخوه بڑا شکر گزار ہوں اس سینٹر نے نظامی سینٹر نے مجھے موقع دیا کہ 65 سال کے بعد میں اپنے علیس کے سامنے بیٹھ کر کچھ بات چیت کر سکوں کیونکہ اس میں میرا خیال ہے تین تو مسئلہ جو وہ گزر گئی وہ چوتھی بھی نسل شادی ہو گیا بہت اچھا لگا بہت اچھا لگ رہا ہے کہ جیسے میں اپنے ہی گھر پر آ گیا ہوں چونکہ خدمت ہے صرف مغرب کا ٹائم کافی قریب ہے اس لیے بہتر ہوگا کہ میں سیدھے اسٹیج پہ سبجیکٹ پا رہا ہوں آج کا سبجیکٹ قرآن اللہ گریٹسٹ گفٹ انڈرسٹینڈنگ سائنٹیفکلی پہلا پارٹ اللہ گریٹسٹ گفٹ اس میں شک نہیں ہم مسلمانوں کے لیے دل و جان سے ہم اس کو مانتے ہیں ہر طرح سے اس کو مانتے ہیں کہ اللہ کی کتاب ہے اس سے مقدس کتاب وہ نہیں ہو سکتی اور تھوڑا سا اس کو دوسرے پہلو دیکھیں کہ نان بلیورس جو ہیں ان کا نظریہ اس کے بارے میں کیا ہے وہ بالکل ہی اس کو نہیں ماننے کو تیار ہیں اور نوز باللہ اس کو پھر ایک دل تک کے کہنے کے تیار بھی آتے ہیں یہاں میں صرف اتنا کہوں گا کہ ہم تھوڑا سا اس کو دیکھیں کہ آخر باحثیت خلیفہ اللہ تعالیٰ اس سرزمین پر ہمارا کتنی ذمہ داری ہوتی ہے کہ ان لوگوں کو ہم سمجھا سکیں چلیے سر وہ ایک بڑا سبجیکٹ ہے دوسرا پارٹ انڈرسٹینڈنگ قرآن سائنٹیفکلی یہ بھی بڑا دلچسپ ہے اس میں تین حصوں میں آپ ان کو تقسیم کر سکتے ہیں پہلے پھر لوگ کہتے ہیں کہ بھائی تو روحانی کتاب اس میں میٹرسم کا کیا سب پیدا ہوتا ہے صرف روحانیت سے اسپریچوئلزم کے تھرو آپ اس کو سمجھ سکتے ہیں دوسرا گروپ ہے کہ بھائی دیکھیے جس کو کا نام کرے اتی اللہ کے سونا بڑھ گئے پتا ہے اس کے علاوہ ہم کو سننا بھی چاہیے اور حقیقت بھی ہے کہ اتی اللہ کے رسول کے علاوہ اس نہ دنیا ہے نہ آخرت یہ حقیقت بھی ہے مگر یہ اس طرح سے سوچ کے ہم نے قرآن کو اکیڈمک انٹرسٹ پر ڈال دیا ہے جس کی مرضی وہ سوچے جس کی مرضی پڑھنے ہونا پڑے ہم تو اپنا بھائی اسی طرح سا اتی اللہ کے رسول میں پکڑے بیٹھے ہوئے ہم کو وہاں جانا ہے اب ایک تیسرا گروپ ہے وہ اس اتانے میں ہے تو یہ تو سائنس کی چیزیں ہیں اس میں بہت کچھ چیزیں ہیں اور ہمارے علماء کرام نے بھی کافی لوگوں نے اسے کوشش کی مگر وہ کنٹمپرری نالج کے ساتھ میں کبھی کمفرٹیبل نہیں ہوا اس کی شروعات ایک وہاں فرینچ فرینچ تھے بغیر ان کا اس کو ایک بہت اچھا موقع ملا اور موقع کے ایک چانس کی بات تھی کہ انہوں نے دیکھا کہ ایک ممی ایجپٹ سے بھیجی گئی ہے کہ اس پر ان کو ریسرچ کرنے کے لیے کہ دوسری پر اس کی ممیز جو ہیں ان کو پانی کا جو طریقہ ہے وہ اس میں نہیں ہے اس ممی میں صرف نمک ہی نمک ہے کیونکہ بلیک پال چمے تھے بہت پریشان تھے کہ کس طرح سے ہو سکتا ہے کہ ممی صرف نمک ہی نمک ہے اس کے بعد بھی وہ پریزرو ہے ہوئی تو ان کے ساتھ ایک مسلمان بھائی بھی کام کر رہے تھے تو انہوں نے ان کو کہا کہ بھائی دیکھیے ایسا ہے قرآن میں ایک آیت ہے جس میں یہ لکھا ہے کہ موسیٰ علیہ السلام سے جب یہ فرعون جب ڈوبنے لگا تھا تو اللہ سے معافی مانگی تھی کہ مجھے معاف کر دے کہ میں موسیٰ کے اللہ کو مانتا ہوں تو اللہ تعالیٰ اس کو یہ کہا تھا کہ اب تو بہت دیر ہو گئی اور تو اب مان رہا ہے بس اسی کے تیری باڈی کو میں پرزرو کر دوں گا تاکہ آنے والے نسل اس کو دیکھ سکیں یہ سن کے وہ بہت پریشان ہو گیا وہ یہ کیسے ہو سکتا ہے 1400 سال پہلے یہ کس چیز سے سکتی جب اس نے دیکھا واقعی سے اتنے نمک ہی نمک ہے دین اس نے پڑھنا شروع کیا قرآن اور بہت کوشش کی بہت پڑھا عربی پڑھی سب کچھ لیا اس کا بہترین کتاب اس آدمی نے لکھی ہے بائبل قرآن اینڈ سائنس یہ
1974 में पब्लिश किया। वो पहले ऐसे आदमी थे जिन्होंने कंटेम्प्रेरी नॉलेज को कंबाइन करने की कोशिश की और यहाँ तक कि उन्होंने इतना निकाल दिया, इतनी चीज़ें निकाल दी कि आप हैरत रह जाइए कि वाटर साइकिल कौन क्या कहता है। डेवलपमेंट ऑफ लिटरेसी मेमरे उनकी मदद से थ्री वेज ऑफ डार्कनेस बिहाइंड द थ्री वेज ऑफ डार्कनेस यहाँ तक कि कोशिश पूरी इतनी रही। हर चीज़ बताया जाता है कि कुरान में वो भी वर्सेस हैं कि सूरी कायनात किस तरह से बनी है। उसने उन्होंने कंक्लूड किया कि भाई ये देखिए कुरान की एक एक वर्स जो है वो साइंटिफिक स्टेटमेंट है, पूरा साइंटिफिक स्टेटमेंट एक एक वर्स है उसकी। उसको इग्नोर कर दिया गया, किसी ने कोई कही नहीं, मगर हिंदुस्तान में जरूर कुछ लोगों ने उसको लिया और कुछ लोगों ने उसको आगे बढ़ाने की कोशिश की। मगर अफसोस ये है कि वो वहीं उसी चीज़ों को बढ़ाते रहे, कोई नई चीज़ नहीं आए। तो एक तीसरा गुण है मैं क्या शुरू करूँ या और भी थोड़ा सा उसके लिए जाऊँ, टाइम कम है। हाँ साहब, इससे पहले कि मैं अपने सब्जेक्ट पढ़ूँ प्लीज इसको भी पढ़ लीजिए, इतना अच्छा सजेशन कहीं मुझे नहीं मिला। अब्दुल्ला यूसुफ साहब जो कहते हैं इतना अच्छा सजेशन कहीं नहीं मिला। और प्लीज जब कभी आप कुरान के पास जाए आप चाहे तो उसको नोट कर लें, इसको जरूर दिमाग में रखें। और मैंने अल्लाह का शुक्र है इसी को फॉलो किया और उसका नतीजा अल्लाह ताला ने नवाजा ये किताब। द कुरान इनकी वेरी वेरी बुक हैज टू बी रेड नॉट ओनली विद द टंग एंड वॉइस एंड आईज but with the best light that our intellect can supply and even more with the trust and purest light which our heart and conscience can give us. It is in this spirit that I would have my readers approach the Quran. Pehla hissa hai ki fundamental basic super बात करें, आया कि चांस का कोई रोल है अल्लाह की करुणा में। हम तो संतोष कभी और चांस था पहुंच गए, चांस था बच गए, चांस है मगर ये अल्लाह ताला के यहाँ का इसका रोल है कुछ। हमारी ह्यूमन नॉलेज ये है कि यूनिवर्स केम बाय चांस, लाइफ इमर्जेंस इमर्ज बाय चांस। क्योंकि साइंटिस्ट के साथ प्रॉब्लम हो रही है कि अब जब तक भी उनके सेंसेस या एक्सपेरिमेंटली वो किसी चीज़ को मान देख नहीं दें, करेक्ट नहीं कर दें, वो दूसरी चीज़ के अलावा वो एग्जिस्ट नहीं करती। मगर ये भी है साथ में कि वो जब नहीं पहुंच पाते हैं उस स्टेज तक की तो चीज़ को चांस कह देते हैं। इसी तरह से बिग बैंग थ्योरी इसे चांस, वहाँ पर एक छोटा सा आइटम था वो एक्सप्लोड किया, फिर भाई ख्याल आया कि भाई आइटम कहाँ से आ जाएगा, स्पेस नहीं है, अगर तब का उनको फोन पलट गए, उनका वो स्पेस से वो एक्सप्लोड की और जैसे सारी पूरी कायनात पढ़ के सामने आ गई। दूसरी चीज़ है लाइफ इमर्ज बाय चांस। आपको ताज्जुब होगा आप किसी भी मेडिसिन या मेडिकल डॉक्टर से पूछ लीजिए सिंपल वन सवाल, व्हाट इज लाइफ, आपको जवाब नहीं दे पाएंगे। जो कि इतनी जिंदगी में कब से आप खेलते हैं ये सब कुछ करते हैं और तमाम शांति से पूछ लीजिए उनके पास जवाब नहीं। उनका आंसर ये है कि भाई देखिए जो अप्रोप्रिएट डीएनए क्रोमोसोम्स दे कम टुगेदर दे बिकम लिविंग सेल्स। और इसकी भी बड़ी अच्छी हिस्ट्री है ये कैसे हुआ। और इस टोटल सेकेंड एंड थर्ड बीसी ने उसने ये कहा कि मैटर कैन टेक एनी फॉर्म,
But life cannot exist without matter. ये देखिए उसका प्रसंग था उस वक्त का और वो चलता रहा चलता रहा चलता रहा चलता रहा यहाँ तक कि आने के बाद में उन्होंने देख लिया कि ये नहीं पॉसिबल है साइंस वाले भी आज भी इसी गुमान में बस बरखिलाफ इसके कुरान क्या कहता है खलकल मौत है या मैंने मौत को क्रिएट किया और जिंदगी को क्रिएट किया आप ये गौर कीजिए हमारे लिहाज से मौत के क्या माने एब्सेंस ऑफ लाइफ इज मौत मगर कुरान कह रहा है हमने खलकल मौत है या हमने मौत को भी क्रिएट किया और लाइफ को भी क्रिएट किया इसके मतलब ये हो गया कि लाइफ डेथ इज ऑल्सो एन एंटिटी एज द लाइफ इज ये बहुत बड़ा सब्जेक्ट है इस पर भी है काफी काम हुआ है मैं साल थोड़ा और आगे बढ़ाए नहीं तो इसी में रह जाएंगे हम लोग अब देखिए पार्शल और एब्सोल्यूट ट्रुथ क्या होते हैं साइंटिफिक अप्रोच तो ये है कि जो काम करते हैं वो सच के बजाय रिसर्च कहते हैं इसलिए कि उनकी अचीवमेंट फाइनल कभी नहीं होता कभी नहीं होता जब कभी शुरू करेंगे वो आगे बढ़ते ही रहेंगे एंड इट इज नेवर फाइनल इसीलिए ऑल रिसर्चेस आर पार्शल ग्रोथ मतलब आज का जो ग्रोथ उनका है वो नॉट नेसेसरी द सेम आफ्टर मोर एक्सपेरिमेंट्स एंड ऑल दैट अल्लाह के यहाँ देखिए क्या चीज है एब्सोल्यूट ट्रुथ क्या है अल्लाह के एवरी क्रिएशन इज ए यूनिक माइंड यू लव्स एवरी क्रिएशन इज यूनिक सिमिलर इन रिस्पेक्ट रिस्पेक्टिव क्लास बट नेवर आइडेंटिकल इन एनिमेट एज वेल एनिमेट स्ट्रिक्टली फॉलो दिस रूल बहुत क्लियर कट डिमॉन्स्ट्रेशन है अब इन एनिमेट में देख लिया नो टू ग्रेन्स ऑफ रिस्पेक्टिव क्लासेस आर आइडेंटिकल ट्रिलियंस एंड ट्रिलियंस सेम ग्रेन्स है आपको बीच पर मिलेंगे कभी भी आपको एक पीस में आइडेंटिकल नहीं मिलेगा नो टू लैंडस्केप्स आर आइडेंटिकल ट्रिलियंस ऑफ कॉम्बिनेशन से स्ट्रिक्टली दे फॉलो देयर रूल इसी तरह से एनिमेट लिविंग चीज में देखिए टू इंडिविजुअल्स आर नेवर आइडेंटिकल नो लीफ ऑफ ए पर्टिकुलर प्लांट और एक प्लांट पे एक ड्रॉप दे दीजिए और एक पत्ती ले लीजिए उस पत्ती का उस प्लांट में बल्कि सारे दुनिया के प्लांट्स में आप जाइए उसमें आइडेंटिकल आपको नहीं मिला ये अल्लाह की शान है ये अल्लाह का नेचर है अल्लाह की शान है कि उसके यहाँ किसी चीज में कोई भी आइडेंटिकल चीज नहीं जो भी उसने क्रिएट किया वो यूनिक है अपनी जगह पर यूनिक है और गॉड्स क्रिएशंस आर यूनिक रिफ्लेक्टिंग द डिजाइन डिजाइनर सेम थिंग अब एक दूसरा पहलू भी आता है अल्लाह ताला हुक्म देता है उसको कमांड कहते हैं कमांड कहता है उन पैर कौन जैसे उसने कहा हुक्म दिया या विल करता है जो विल करता है तो यह वही हुक्म हो जाता है उसी तरह से जैसे बल्कि उस समाज वाले अल्लाह हमारा पहले मारिया खुद हुक्म पैर को कथा सारी दुनिया सारी कायनात वजूद में आई उससे इसके साथ में प्लीज और से सुनिए इसके साथ में एक चीज प्रोक्लेमेशन से हम उनको कहते हैं जैसे अगर कोई मेजर एक्ट है उसमें रूल्स होते हैं उन रूल्स के बिना वो एक्ट कंप्लीट नहीं होता अल्लाह तो कभी विल करता है और जब कभी विल करता है तो उसके साथ में प्रोक्लेमेशन रूल्स भी साथ में आते हैं इसका बहुत ही खूबसूरत किस्सा एक ये है कि हजरत मूसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह ताला ने हुक्म दिया कि भाई तुम जाओ फिर से बहुत है कि तुम बहुत आगे बढ़ गए हो और तुम सीधे रास्ते पे आ जाओ हजरत मूसा अलैहिस्सलाम पहुँचते हैं काफ़ी अच्छी स्टोरी है इसकी और फिरौन को काफ़ी समझाते हैं कि भाई तुम तो कोई सब कुछ फिरौन बहुत ही अकलमंद और तेज आदमी था क्या कहता है कि भाई ठीक है आप जो कह रहे हैं आपका अल्लाह कौन है और क्या करता है अब उसका जवाब देखिए मूसा अलैहिस्सलाम ने क्या दिया और वन लॉर्ड इज ही हु गिव टू ईच क्रिएटेड थिंग इट्स फॉर नेचर एंड फर्दर गाइडेंस
दूसरी और बसें जो हैं वो इस तरह से आती हैं पूरी कि ऑल प्रमोशन ऑल फॉर्म वॉट एवर द क्रिएट इट्स ऑल यूनिक एंड इन दैट यूनिक इट क्रिएट्स फॉर्म नेचर प्रोपोर्शन और उसके साथ में अपनी रनवाई भी करता है माता एब्सोल्युटली सॉलिड है अपनी जगह पर कि कोई चीज इसी वजह से यूनिक है हर चीज को डुप्लीकेट हो नहीं सकती तो हमेशा यह कि जब अल्लाह ताला दे रहा है वो इंस्टेंट होगा उसका जब ग्रेजुअली शुरू हो जाएगा उन फैर को उसने कहा उसके साथ ही ये प्रोग्रेशन वो साथ में आते हैं और प्रोग्रेशन फर्दर जितने प्रोग्रेशन हैं सब प्री प्रोग्रामड हैं और प्री सेट्स हैं एंड ऑल इज क्रिएशंस फॉर द पर्पस ऑफ क्रिएशन पहले से वो प्री सेट हैं कि उसको क्या होना है क्या बनेगा कैसी नेचर होगी किस तरह छाएगा कहाँ उसकी मौत होगी जो मरेगा तो उसका और क्या होगा इस तरह से चीज बढ़ती जाती है therefore chance has no role to play in our without awareness बात तो भी क्लियर हुई क्लियर हो गई कि मतलब ये तो टॉप पीस में नहीं है कि अल्लाह ताला के यहाँ कोई चांस का सवाल पैदा नहीं अब चलिए दूसरे उसमें आते हैं जरा थोड़ा सा अलग अलग तस्वीर दूसरा पार्ट ये है कि हम स्टोरी ऑफ द यूनिवर्स के पुराने इनसाइट एक बहुत बड़ा सब्जेक्ट है हम थोड़ा सा इसको कंसाइज करके थोड़ा जल्दी जल्दी करना चाहेंगे मगर इसमें थोड़ा सा ये पूरी संस्कृत पास को जाना है प्लीज करवाए ये नहीं कोशिश ये करूँगा कि इस आसानी से उसको आपको समझ आ सके हम शुरू करते हैं चलिए सूरह फातिहा से इसलिए कि हमारे लिए बहुत अहम आयत ये सूरह है हम जैसा जानते हैं कि अल्लाह ताला ने कुरान में मोर देन 6000 वर्सेज हैं उसमें उसकी समरी सिर्फ 7 वर्सेज में इन 7 वर्सेज में आप गौर कीजिए इन 7 वर्सेज में पहली 4 वर्सेज जो है ये पूरी कायनात का पूरा नुस्खा देते हैं इसमें क्या होना है कैसे होना है किस तरह से करना है इन ध्यान इम्पोर्टेंट है जिससे अल्लाह ही दावा कर सकता है 7000-6000 वर्सेज को सिर्फ 4 वर्सेज में पूरा कंप्लीट कर दिया अब देखिए बिस्मिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन पहले अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन की एक आलम नहीं कई आलम है प्लूरल में है रहमान रहीम अल्लाह को कोई चीज बाय नहीं कर सकती अल्लाह बिल्कुल हर चीज से है वो सबको हक को पावर करता अल्लाह अल्लाह को शहीद कभी हर चीज पर हावी है मगर अल्लाह रहीम से बदलों पर उसने किया है कि वो रहमान रहीम रहेगा मालिक यौमिद्दीन एक दिन जिस पर कुन फयकून का इस्तेमाल हुआ है उसी दिन अल्लाह ताला ने एक वक्त मुकर्रर कर दिया जिस दिन कयामत होगी और उस दिन हर चीज का वो हिसाब देगा या का नाबिद हो या का हिस्सा बहुत ही इम्पोर्टेंट बात है ये पूरा करीब आधा कुरान करीब आधा कुरान अतीउल्लाह अती रसूल पूरा इसी वर्ष के अंदर कवर होता है आधा कुरान पूरा इसी में चला जाता है और रहमान रहीम का काफी हिस्सा है देखें कहानी आवाज कुछ है वह कुरान में दिए देखिए और रहमान रहीम में आती है अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन करीब 13-1400 आयतें हैं जो साथ थे आप लोगों से नाम सुना होगा उनका काफी मशहूर उससे रिलेटेड कॉस्मोलॉजिस्ट थे काफी अच्छा दिमाग चलता था काफी उसने कोशिश की बने मगर अथीस था वो डिस्पाइट द फैक्ट कि उसको इतनी अच्छी नॉलेज थी उसने रिकवर नहीं किया
की जिंदगी की ख्वाहिश यही थी कि किसी सूरत से मैं एक एक पेशा ऐसे निकाल लूँ जिससे पूरी कामयाब कवर हो सके, मगर वो पेशा तो मैं ही निकाल पाया। मैं अपना एक डिज़ाइन कायनात का डिज़ाइन दे के गया, किस डिज़ाइन के डिज़ाइन दे के गया, उसमें उसने कहा कि सिर्फ चार चीज़ें, सिर्फ चार चीज़ें ज़रूरी हैं इस कायनात के एग्जिस्टेंस के लिए, एग्जिस्टेंस के लिए और हर चीज़ के लिए चार चीज़ें ज़रूरी हैं। नंबर वन स्पेस, स्पेस मीन्स करने हर चीज़ जो जगह अगर नहीं है उसने फिर मैटर जैसे हर चीज़ें मैटर, फिर टाइम मैटर है जो टाइम, उसके बाद ग्रेविटी, ये चार चीज़ें हैं जो पूरी कायनात को करते हैं। पूरी कायनात को इग्नोर करते हैं, इसलिए ना कोई नौ मिला ना कोई जन्नत है ना तो कोई दुर्ग है, वो अपनी तरफ से कहेंगे ना कोई जन्नत है ना कोई दुर्ग। अब यही चीज़ मेरे दिमाग में आना शुरू हुई कि जब वो कितना एक धैर्या होकर के सोच सकता है, जब अल्लाह ताला ने मुझे हमको इतना बड़ा तूफान दिया है और इतनी बरसे उसके अंदर है, क्या वाकई को ऐसा कानून है अल्लाह ताला का जो पूरी कायनात को गवर्न करता हो? कोई सब कानून तो अलग बनाए हैं सब कुछ है, मगर कोई ऐसा कानून है जो वाकई जो पूरी सारी कायनात को गवर्न करता हो और उससे बिगनिंग एंड हर चीज़ हम उसको एक्सप्लेन कर सकें? आप देखिए अल्लाह की मेहरबानी। अब थोड़ा सा साइंटिफिक पार्ट में आ रहे हैं, स्पीड ऑफ लाइट जो है वो से प्लीज सुनिएगा, बहुत ही साइंटिफिक नहीं है, मैं कोशिश करूँगा बहुत आसानी से आप समझ सकें। लाइट की रोशनी इतनी तेज़ है कि 186,000 मील पर सेकेंड चलती है। यहाँ से सूरज 92 करोड़ मील्स है, उससे सूरज की रोशनी 8 मिनट लगते हैं आता है उसका। और इसकी खूबी ये है, इस लाइट की खूबी ये है कि ये कांस्टेंट है, किसी कंडीशन में ना कम होती है ना बढ़ती है, बैंड हो सकती है मगर इसकी स्पीड में कोई कमी नहीं आती। और कोई भी मैटर ये टाइम का है, इस स्पीड के ऊपर कोई मैटर एग्जिस्ट नहीं कर सकता है। और इसके ऊपर क्रॉस करने से मैटर बिकम्स एनर्जी और एनर्जी बिकम्स मैटर। मैंने इन दिस यूनिवर्स नथिंग कैन क्रॉस क्रॉस दिस लाइट। चलिए ये बहुत स्पेस कॉन्स्टेंट हो गया। अब हम आज देखते हैं कुरान की इंफॉर्मेशन क्या है, बड़ा क्या अल्लाह ताला की वाकई। आई हैव मेड 7 ट्रैक्स अबव यू, वी आर नेवर अनमाइंडफुल ऑफ आवर क्रिएशन। देखिए पहला पार्ट देखिए, वी हैव मेड अबव यू 7 ट्रैक्स, वी आर नेवर अनमाइंडफुल ऑफ क्रिएशन। इस दूसरे पार्ट की क्या जरूरत थी? इतनी बड़ी इंफॉर्मेशन अल्लाह ताला आपको यहां दे रहा है कि जब कायनात छोटी थी तब कम्युनिकेशन मूवमेंट आसान था, बट जब कामन बढ़ना शुरू हुई एक्सपेंड करना शुरू हुई सो दिस आर द वेरी फंडामेंटल थिंग्स बिकेम डिफिकल्ट। उसके लिए अल्लाह ताला ने 7 ट्रैक्स बनाए जिससे मूवमेंट और कम्युनिकेशन हो सकते हैं। इसीलिए उसने कहा कि मैं आई एम नॉट अनमाइंडफुल ऑफ माई क्रिएशन। फिर इसी तरह से पाथवेज भी बनाए उन्होंने अल्लाह ताला ने, ताकि एक तो लॉन्ग डिस्टेंसेस के लिए ये पाथवेज सराउंडिंग एरियाज के लिए। अल्लाह ताला ये कहता है दे आस्क दी टू हैसल द पनिशमेंट बट अल्लाह विल नॉट फेल इन हिज प्रॉमिस, वेरीली ए डे इन द साइट ऑफ अल्लाह इज 1000 ईयर्स। एक जगह 1000 ईयर से एक जगह 40,000 ईयर से, ये अगर आप आगे पूरा सुनेंगे उसके बाद देखेंगे ये डिस्टेंसेस
हम अपने कॉस्मोस में अपने यूनिवर्स में या यूनिवर्स के बाहर जाने में 50,000 साल लगेंगे, नहीं तो 1,000 साल लगेगा। हमारा हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मेराज अगर टाइम के हुआ था तो वाज नो टाइम, ये भी जो दिमाग में रखिए पूरा। स्पेस की रही बात, क्रिएटर पर पॉसिबल हमें विद पावर एंड स्किल टू बी कंस्ट्रक्टर हमें और इट इज वी हु क्रिएट द वास्टनेस ऑफ द स्पेस। स्पेस इज क्रिएटेड बाय अल्लाह तआला, बेसिक पॉइंट, स्पेस इज क्रिएटेड बाय अल्लाह तआला। अब एक और थोड़ा सा जो कतरत चीज है समा और समावाद, हम आमतौर से डिक्शनरी मीनिंग में समा मीन्स सिंगल आसमान, समावाद मीन्स प्लूरल आसमान, और बहुत आसानी से समा और समावाद आसानी से हमने इसको फिट कर दिया कि अल्लाह ताला पहले आसमान पर, चौथे आसमान पर लोग महफूज जहाँ कुरान महफूज है, और सातवें आसमान वहाँ से सल समझे जिगरे भी सम बाकायदा वहाँ से लेके आते थे। मैंने साफ देखना शुरू किया कि ये सात आसमान अगर हैं तो कहाँ हैं, जब तक ये सबसे बड़ी आई कि अगर सात आसमान हैं तो दो वर्ष है जो मैंने नफी समाज कर ये भी खुद भी कमा कर जाना और वादा करना ही ना कर पाई। जिस दिन मैं कायनात को रैप अप करूंगा एज ए पांच मिनट तक के बाद ऐसे बुक कंप्लीटेड, मैं वादा करता हूँ कि दूसरी कायनात बनाऊंगा। अब आप इसको सोचिए कि अगर आप रैप अप किस तरह से सात आसमान को कर सकते हैं, किसी कंडीशन में नहीं कर सकते। फिर दूसरे को वर्ष है वो रजी खल को माफी जमिया जब मैंने दुनिया को मुकम्मल कर लिया सुन इस दिन तब मेरी तवज्जो सात आसमानों की तरफ गई। ये भी पॉसिबल नहीं है, क्यों कि दुनिया पहले बन गई आसमान बाद बनी, ये भी पॉसिबल नहीं है। ये दो चीजें हैं बेइंतहा उसको हटने लगे। और आप यकीन जानिए दो साल मैं रोया हूँ गिर रहा हूँ किसी सूरत से नहीं आ रहा है, किसी सूरत से साथ आसमान नहीं आ रहे हैं कि मुझे ज्यादा दे। और मैं तो सुनाता कि अगर आप दो या नमस्ते जब कभी दुआ मांगिए कि अगर आप दो या नमस्ते को आगे रखिए और अल्लाह में ना आता कि तुम कुरान ही को देखो, तुमको कुरान ही में साथ सब मिले। शुरू किया फिर मैंने समा और समावाद को मैंने अलग अलग वर्सेस को लेकर के ईसाई भी 319 वर्सेस हैं समा समावाद आते हैं, समा समावाद आते हैं, मगर इन तमाम 319 वर्सेस को अब अगर हम कैटेगराइज करें आपको ताज्जुब होगा कि एक भी वर्ष ये नहीं कहती है कि का नाम एक्सेप्टिव लेके 319 में हम जिसको समझते हैं आसमान उसमें वर्ष एक ही नहीं है, सिर्फ दो वर्षेज ऐसी हैं जो कहते हैं एंड वी हैव मेड द हेवंस एंड द कैनोपी विद गॉड है, एक कैनोपी है, दिस इज अल्लाह हु हैज मेड फॉर यू द अर्थ एज ए रेस्टिंग प्लेस एंड द स्काई एज ए कैनोपी। इस कैनोपी को हम समझ सकते हैं एक कवरिंग है, एक कवरिंग है जिसके अंदर हम रहते हैं। इसी तरह जब समावाद बनाई यहाँ पर भी इसी दो वर्ष अल्लाह इज ही हु रेज द हेवंस विदाउट एनी प्लस दैट यू कैन सी, दूसरा है ही क्रिएट द हेवंस विदाउट एनी प्लस दैट यू कैन सी। ये वो चीज़ है जो वाकई कुछ हैंगिंग है, हर चीज़ हैंग कर रही है कोई चीज़ जिसमें प्लस नहीं है, कलापी में भी नहीं ब्रश, मगर उसके बाद अलग से क्यों बता रहे हैं अल्लाह ताला उसके अंदर नहीं है। तो मेरे दिमाग में आया कि हैं अल्लाह ताला ऐसा लग रहे हैं कि ये सात समावाद जो है ये ह्यूज मटेरियल जो कि हैंग कर रहे हैं, जैसे हमारी दुनिया हैंग कर रही है
بس کا پورا نقشہ ایک دم سے سامنے کھل گیا. اب یہاں پر یہی ہے کہ اب عربی والے دیکھیں گے اور دیکھیں گے کہ ڈسری میں کس طرح سے آیا کیسے آیا. میرے لحاظ سے کہ سما ایک اسمان اس کا ہی ہے اور اس کے اندر ہر چیز جو ہے سماوات اس کے اندر ہے. یا ہیوج باڈیز لائک ملکی وے گلیکسی، اینڈرومیڈا گلیکسی، کلسٹر آف گلیکسیز اینڈ آل دیٹ، دے آر آل پارٹ آف سماوات اینڈ دے آر سیون ان نمبر. دے آر ڈیوائڈیڈ ان سیون ان نمبر. مطلب فزیکل طور پر لیں لائٹ از دا ویلوسٹی لمٹ، میٹر از کنورٹڈ ٹو انرجی اور انرجی کین کنورٹڈ ٹو میٹر. ٹائم یہ ایک فیکٹر ہے. ہم جتنا ہی اسپیڈ آف لائٹ کے کلوز پہنچتے ہیں ٹائم کم ہوتا رہتا ہے. یہاں تک کہ اسپیڈ آف لائٹ پر ٹائم بھی زیرو. دیٹ مینس آبویسلی کہ اسپیڈ آف لائٹ کا ہم نے جہاں کراس کیا ٹائم آپ سو کانشیس لائٹ کو جگہ نہیں. Tracks and pathways possibly for instant travel and communication. Law, take all laws, they give order to proportion form, nature and purpose. Allah controls their space. Ab shabdat to these order hai Allah. Ab space to humne le hi sa, usko dekh liya. Ab iska hamara Quran mein kis tarah se iska tazkira aata hai, hum to kis tarah se isko explain kar sakte hain. دیکھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ کے ایک ورس ہے. ایک ہے کہ قیامت جب ہوگی وہ پورا ججمنٹ بلنکنگ اینڈ آف آئی میں ہو جائے گا. آئی مین کوئی کام سوچیے ٹریلینس اینڈ ٹریلینس آف نفس بھی دے وہ بلنکنگ آف آئی میں کیسے ہو جائیں گے. کوائٹ کلیئرلی سجیسٹنگ کہ یہ نیئر دا لائٹ ویلوسٹی بیریئر پر ہے، نیئر لائٹ ویلوسٹی بیریئر پہ ہے. پھر یہ بھی ہے کہ کھلے ساتھ ہوگی اور ایک وال سامنے ہوگی، اس وال میں ایک گیٹ ہوگا، اس گیٹ کے اس طرف اللہ کی بلیسنگس ہیں مگر اس طرف اور پریشانی پریشانی اسی طرح ہوگی. دیکھیے